गुड इवनिंग, आप देख रहे हैं द लोकल जर्नलिस्ट। और आज द लोकल जर्नलिस्ट ऐसे पूजा पंडाल पर आई है, ठीक है, बड़ी बड़ी पूजा पंडाल्स तो हम लोग देख ही रहे हैं, द लोकल जर्नलिस्ट की टीम दिखाई रही है, लेकिन आज ऐसे पूजा पंडाल्स पर आई है जहां पर कि एक सबसे बड़ी जो खासियत ये है कि पूजा पंडाल में मैक्सिमम जो ऑर्गेनाइज कराने वाले जितने लोग हैं सब अलग अलग मजाहब से ताल्लुक़ रखते हैं, जैसे कि कोई सिख है, कोई मुस्लिम्स हैं, अलग अलग मजाहब के लोग मिलकर एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही पुराना 48 साल पुराना पूजा पंडाल जो है, जो कि ये यहाँ का कहा जाता है मोमिनपुर तरुण संघा क्लब, इसको ऑर्गेनाइज़ किया जा रहा है। आइए यहाँ पर चलते हैं और यहाँ के जो ऑर्गेनाइजर्स हैं उनसे बात करते हैं, खासियत समझते हैं क्यों ये पूजा पंडाल इतना ख़ास है। आज जो जिस वक्त जिस तरीके का जो माहौल चल रहा है हिंदुस्तान में, जरा जगह जगह पर आए दिन अलग अलग मजाहब के बीच में एक तकरार देखने को मिलता है, लेकिन इसी बीच बंगाल की एक ऐसी बंगाल की धरती पर एक ऐसी भी जगह है खिदरपुर इलाके की जहाँ पर तमाम मजाहब के लोग मिलकर पूजा को, दुर्गा पूजा को आयोजन करते हैं। आइए तुरंदा क्या बोलना चाहेंगे इतना अच्छा माहौल, इतना अच्छा परिवेश हम तो बचपन से देखते हुए आ रहे हैं, मेरा भी 49 इयर्स हो गया है और ये इलाका का खासियत ही कुछ और है। यहाँ पे हम लोग जैसा सबको ही बोला है, हम भी थोड़ा बोल देते हैं, यहाँ हिंदू भाई तो छोड़ ही दीजिए, हिंदू भाई तो रहते ही हैं, इसके अलावा जो सबसे बड़ा जितनी भाई ने कहा कि हम उनके ऑफिस में जाके जब हम बोले उनको कि यहाँ के जो गिने चुने जो हिंदू है उनसे बढ़ के यहाँ का मुस्लिम भाइयों लोग का, पंजाबी भाइयों लोग का सपोर्ट रहा है, तो ये बहुत बड़ी बात है। एक पूजा करने जाने से सबका सहयोग ना होए तो वो संभव बात नहीं होता है, क्योंकि एक दुर्गा पूजा करना मतलब एक बेटी के शादी देने के बराबर होता है। तो ये बहुत अच्छी बात है कि और हम लोग को गर्व महसूस होता है कि मोमिनपुर तरुण संघों में इस लेवल पे आके आज ऐसा माहौल बनना। एक कार्तिक दा आए थे यहाँ पे, इतने सारे लोग आए थे और उनको भी उम्मीद है कि उनको भी अच्छा लगा होगा। तो देखते हैं अब आगे जाके माँ दुर्गा हम लोग को सबको अच्छा रखे ताकि हम लोग आगे हर साल इससे भी अच्छा कर सके, यही हम लोग का शुभ ये रहेगा। দাদা কি বল দাদা, এই পাড়ার একটা ট্রেডিশন আছে, এই পাড়াতে পুজো একটাই মাঠে হয়, ঈদের নামাজও একটাই মাঠে হয়, এর সম্বন্ধে কি বলবেন দাদা? এটা অত্যন্ত ভালো একটা ব্যবস্থা, যেটা আলাম বললো ভাই, এখানে অনেকে ছিল চলে গেছে কিন্তু বলছে যে যেই একজন ফ্যামিলি থাকলে ওরা পুজোটা করবে, অর্থাৎ এইটা একটা গর্বের জায়গা যে একই সাথে এটাই তো ভারতবর্ষ হওয়া উচিত, যে নানা ভাষা নানা মত নানা পরিধান বিবিধের মাঝে দেখো মিলন মহান, অর্থাৎ যে যাই করুক যে যার ধর্ম পালন করুক উৎসব সবাই মিলে করবে, এবং সেটা দিদি বলেছেন আপনারা জানেন মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়, মাননীয় মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় বলেছে সেটাই আমরা সবাই মিলে করছি। এবং আলাম এখানকার ওর কথা শুনে বলছে এলাকার ছেলে, একদম ঘরের ছেলে, মাটির ছেলে, ও একদম সেইভাবে টেনে একটা সময় বাচ্চুদ আর মীর কাসিম ভাইয়ের কথায় আমাদের ডিভিশন হতো, অর্থাৎ কোনো বিভেদ ছিল না, লোকে মানত, সেই পরম্পরা পুরনো পাড়া এটা, সেটা কিন্তু মানা হবে এবং চলবে, দুর্গাপুজোটা ভালোভাবে হবে, তার সাথে ঈদ পালন সব কিছুই ভালোভাবে হবে, সেটাই তো একটা ট্র্যাডিশন হওয়া উচিত, ঝগড়া করে তো লাভ নেই। ছিল মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী সমস্ত পুজো প্যান্ডেল মানে ওপেনিং করছিলেন, আপনি স্যার ওনারই মানে পথে চলে এবার যত ছোট ছোট বনদী পুজো আছে আসছেন, তার সম্বন্ধে কি বলবেন স্যার? দেখুন আমরা সারা বছর করি, আমরা যেন মাটির লোক যারা হয় পাড়ার ছেলেরা ছোট ছোট পুজোগুলো করে, বড় পুজোগুলো দিদিরা যায়, ছোট পুজোগুলো আমরা যাই, কারণ সবাই এই জায়গায় একটা এটা দিদিরই নির্দেশ যে সব ক্লাবের সাথে থাকা পাশে থাকা, লোকে এক্সপেক্ট করে যে দিদির ভাই, তারপর আমরা জয়েন্ট মাইনি করি, তৃণমূল কংগ্রেসটা করি, লোকে আমাদের চাই বলে ডাকে, বলে আপনারা ডেকে এরা ডেকেছে বলে আমরা এসেছি, না ডাকলে আসতাম না। 24/7 কার্তিক ব্যানার্জিটাকে দেখা যায় পুরো সব জায়গাতে যেখানে মানে সোশ্যাল কাজ হয়, এটা তো আমাদের স্বাভাবিক হওয়া উচিত, প্রত্যেকটা মানুষের কাজ করা উচিত, নিজের পরিবার আর বাইরে মানুষের জন্য কাজ করা, যে মানুষের জন্য কাজ করবে সে ভালো থাকবে আর যে নিজের জন্য কাজ করবে তার অসুখ হবে। দু বছর পরও না, এই বছর পুজোতে বাচ্চারা খুব আনন্দ হতে মেতে উঠেছে, তো আপনাদের তরফ থেকে কিছু বিধিনিষেধ ঘোষণা করেছেন সেইটা একটু যদি বলেন। না, বিধিনিষেধ ঘোষণা করা হয়েছে সবাইকে মান্যতা দিয়ে চলতে হবে, মাস্ক পরতে হবে, স্যানিটাইজার ব্যবহার করতে হবে, ডিস্টেন্স মেনটেন করতে হবে, তবে ম্যাক্সিমাম লোকের এখন ডবল ডোজ হয়ে গেছে, ফলে কলকাতাটা অনেকটাই বিপদমুক্ত, তবুও মানুষকে মেনে চলতে হবে যাতে আমরা পরবর্তীকালে যেটা থার্ড ওয়েভ বলছি সেটাতে যেন বিপদের কারণ না হয়ে ওঠে, তা আমার ধারণা মানুষ সেটা মানবে। মানুষ দেখুন অভাব অনটন আর মানা এটা আলাদা ব্যাপার, মানুষ সচেতন হলেই সব কিছু করতে পারে। মোটামুটি কতটা ডিস্টেন্স মেনে তারা প্রতিমা দেখতে পারে? দেখুন বলে 6 ফুট 8 ফুট 10 ফুট, অত তো সম্ভব না ভিড়ের মধ্যে, যতটা ডিস্টেন্স মানলে তার কাছে ধরুন হাতটা, আমার ধারণা যে কোনো জায়গায় হাত লাগিয়ে হাতটা মুখে না লাগানোই ভালো, খাবো দাবো বা মুখে যখন হাত দেবো সেটা যদি হাত ধুয়ে নেন মানে পরিষ্কার করে, তাহলে 90% অসুখ আপনার মুক্ত হয়ে যাবে। থ্যাংক ইউ দাদা। कहेंगे आज आए हैं यहाँ पंडाल कैसा लग रहा है? हम काफ़ी पंडालों में गए लेकिन वो हिंदू रिलेटेड एरिए थे, तो
अच्छा लगा, लेकिन यहाँ आके हमको बहुत अच्छा लगा। यहाँ इतना ज़्यादा उत्साह मुसलमान भाइयों में है, ये देख के हमको सबसे अच्छा लगा। जो कि हिंदुओं की संख्या यहाँ पे बहुत कम रह गई, और मुसलमान भाइयों ने, आलम भाई ने कहा, बबलू भाई ने कहा कि अगर पहला बात तो कोई परिवार यहाँ से नहीं जाए, भगवान उनके ऊपर रहमत करे, मतलब वो उनको बेचने की ज़रूरत ना पड़े। अगर वो जाते भी हैं तो आलम भाई ने ये बात कही है, मतलब और बाबलू दा ने, कि हम लोग ये पूजा बंद होने नहीं देंगे, और ये पूजा जैसे पहले होती थी बाद में भी ऐसी हो। सर, क्योंकि मैं भी यहाँ बचपन से रहता हूँ, और यहाँ की एक जो ट्रेडिशन है कि पूजा और नमाज़, कई दफ़ा ऐसा हुआ है कि पंडाल है, एक तरफ पूजा पंडाल लगी, दूसरी तरफ ईद की नमाज़ें भी हो रही है इसी मैदान में। सर, क्या कहना चाहेंगे ये गंगा जमुना तहजीब को लेकर? हमारे हिसाब से तो जब सुबह के वक्त अजान होती है तो उस टाइम किसी मंदिर का घंटा बजना चाहिए, और जब किसी मंदिर का घंटा बजे, किसी गुरुद्वारे से वाहेगुरु का पाठ शुरू हो, और कहीं गुरुद्वारे से पाठ शुरू हो तो किसी चर्च का घंटियाल बजना चाहिए। ये परंपरा हिंदुस्तान की होनी चाहिए, और जो यहाँ पे आके देखने में मिली है, हमारे सिख भाई भी पूरा जोश से, जगजीत सिंह जी हैं, अमन है, जंटा है, सभी मिलके ये इसको बड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं, और जो 2 साल बाद 50 साल होंगे उसके लिए आज से सोच रहे हैं। तो उम्मीद है ऊपर वाला इनके ऊपर में हाथ रखेगा, और ज़रूर अच्छा सक्सेस होंगे और थीम तक पहुंचेंगे। सर, ऊपर वाला से क्या कामना करना चाहेंगे सर इस पूजा के? सर, ऊपर वाला से तो जो अब इतना भयानक एक रोग चल रहा है इस देश के अंदर, दुनिया के अंदर, भगवान उसको मुक्त करे, ये हम दुर्गा माँ से आशीर्वाद लेना चाहेंगे। जो हर आदमी सुख शांति से अपना जीवन व्यतीत कर सके। बहुत बहुत धन्यवाद सर। चाहेंगे एक चीज़ देखा जा रहा है कि ये पंडाल में तमाम मजाहब के लोग मिलकर बना रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है। ये बहुत बड़ी बात है, ये सिर्फ कोलकाता में ही हो सकता है, बाकी बहुत से ऐसे स्टेट हैं जहां हमने देखते हैं, बहुत स्टेट्स में ऐसा नहीं होता है, बहुत स्टेट्स में सिर्फ लॉबीबाजी होता है, जैसे सिर्फ एक पार्टी का दिखाया जाता है, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब कोई है यहाँ पर। यहाँ मैं खुद पंजाबी हूँ, ये दुर्गा पूजा कर रहा हूँ, सब मिलकर के मनाते हैं, सब मिलकर के मनाते हैं। आपको कैसा लगता है इस तरीके के कार्य में जुड़कर? बहुत ही अच्छा लगता है। ये कार्य एक दुर्गा पूजा भी नहीं, ये तो सोशल कार्य भी है। हम लोग का सोशल प्रोग्राम भी होता है, एग्जांपल जैसे मेडिकल कैंप होता है, हम लोग ब्लड डोनेशन कैंप होता है, तो उससे भी बहुत जुड़ा हूँ। बाकी हमारे लीडर्स हैं जैसे मोहम्मद आलम है, और हमारे बबलू करीम जो लोकल लीडर्स हैं, वो भी हम लोग का बहुत ये चीज़ में साथ देते हैं। उनके साथ के बिना हम लोग का प्रोग्रेस होता नहीं है, तो जो है वो ही है। थैंक यू वेरी मच। आपको कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है, और डेमोक्रेसी ऐसी होनी चाहिए बंगाल की, और दुर्गा पूजा की सबको हार्दिक शुभकामनाएं, और जो डेमोक्रेसी हमारे देश की खतरे में है, बस उसको हमें कायम रखना है, और जो भी ऐसे भाईचारे की बनाए रखना है, और जो भी सरकारें राजनीति अपना राजनीति का जो जाल है वो बिछा के हमें हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई को अलग करना चाहती है, और किसान भाइयों के साथ भी जो भी ज़्यादति हो रही है, जो भी तीन बिल है, वो हिंदुस्तान की सारी जनता से मेरी गुजारिश है कि वो तीन बिल एक अलग पावर इकट्ठा करके वो तीन बिल माफ़ कराए जाए, और किसान लोग को उनका हक दिया जाए। किसान एकता जिंदाबाद, दुर्गा माँ की जय। सर जी, थोड़ा नाम बताइए। हमारा नाम जगदीश सिंह है। जगजीत जी, जो इस इलाके का जो एक ट्रेडिशन देखा जाता है, 48 साल पुराना पूजा पंडाल, और ख़ास तौर पर यहाँ पर देखा जाता है ज़्यादातर अलग अलग मजहब के लोग मिल करके इस पूजा को मनाते हैं, आप एज ए सिख, आपको कितना फील, प्राउड कितना फील होता है? हमें बहुत ज़्यादा प्राउड होता है, इसी इलाका में हमारा जन्म हुआ है, यहीं पर हम लोग खेले कूदे हैं, लेकिन ये देख के बहुत ही अच्छा लगता है कि यहाँ पर मुस्लिम हिंदू सिख सब मिल के दुर्गा पूजा मनाते हैं, और हमारा यहाँ पर मुस्लिम भाईचारा है ज़्यादा, वो भी बढ़ चढ़ के हिस्सा लेता है, चाहे वो पैसे से हो, चंदे से हो, चाहे ऐसे सोशल हेल्प हो, वो बढ़ चढ़ के करता है। इस देख के इस चीज़ को बड़ी खुशी होती है कि आज के इस माहौल में, ऐसे जैसे कि ये हवा चल रही है देश में, एक नफरत का माहौल चल रहा हो, इस माहौल में इस तरह का मतलब आ करके ये करना, ये एक तरह का मतलब इस जगह में आ करके अपना आपको लगता है कि कोई
हम लोग कुछ काम कर पा रहे हैं। हिंदुस्तान की खूबसूरती को यही चीज़ दर्शाता है। हाँ, यही आपस का जो हमारा मेल है, जो यही दर्शाता है कि एक संघ में पूजा करना, चाहे कोई भी धर्म में हो, आप किसी भी धर्म से हो, लेकिन दूसरे धर्म के आपको आदर करना, सत्कार करना, उनके धर्म का आपको उनके साथ देना, यही एक बड़ी चीज़ है। और जो कि यहाँ देखने को मिल रहा है, ये सबसे बड़ी चीज़ है, ये और आपको कहीं नहीं देखने को मिलेगी। मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी हम वतन है हिंदुस्तान हमारा। हमारे साथ बबलूदा भी हैं। बबलूदा यहाँ के काफ़ी पुराने और सोशल एक्टिविस्ट और लीडर्स कह लीजिए उनमें से हैं। बबलूदा की बोलबें, यही जे डेमोक्रेसी जेटा देखा है, समस्त कम्युनिटी लोग एकसाथे जुड़े मिले काज करे, एटा एखाने माने लाइव एग्जाम्पल खिदिरपुरे मोमिनपुरे जो क्लब। দেখুন, এটা নতুন বিষয় না, এটা আমরা ছোটোবেলা থেকেই দেখে আসছি। আজকে এখানে আমরা সর্বধর্মের মানুষ, এক ছোটোবেলা থেকেই বড় হয়েছে একসঙ্গে, পুজো এই মাঠেতেই, ঈদের নামাজ হয় এই মাঠেতেই, দুর্গা পুজো হয় তো এই মাঠেতেই, আমাদের ইফতার পার্টি হয়, তো সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে থেকে এখানে আমাদের মধ্যে কখনোই ভেদাভেদ ছিল না আর না থাকবে। কিন্তু কিছু মানুষ রাজনৈতিক স্বার্থ চরিতার্থ করার জন্য, নিজের ফায়দা নেওয়ার জন্য, রাজনৈতিক সুবিধা নেওয়ার জন্য মানুষের মধ্যে বিভেদ সৃষ্টি করছে, কিন্তু সেই জিনিস বাংলায় সফল হবে না। এইখানের মানুষ সেটা আরেকবার প্রমাণ করে দিয়েছে, খেদেরপুরের মানুষ, মোমিনপুরের মানুষ এই দুর্গাপুজোর মাধ্যমে আরেকবার প্রমাণ করে দিয়েছে যে ধর্মের বিভাজন এখানে কোনোভাবেই, যত বড়ই রাজনৈতিক শক্তি আসুক, আমাদের মধ্যে বিভেদ সৃষ্টি করতে পারবে না। আমরা মিলেমিশেই উৎসব পালন সবাই করব, হিন্দু ধর্ম, হিন্দু মুসলিম, মুসলমান শিখ মিলে সবাই। দাদা, রবীন্দ্রনাথ নজরুল ইসলামের যে রাস্তা, যিনি ওনারা যা রাস্তা বাদ, মানে যে পথটা যেটা উনি বলেছেন, সেই পথেই লোকেরা চলছে একদমই, এই পথেই আমরা বিশ্বাস করি, একই বৃন্তে দুটি কুসুম, হিন্দু মুসলমান, একজন তার নয়নমণি অন্যজন তার প্রাণ। তাই আমরা মনে করি যে আমাদের এই রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের, আমাদের এই নজরুল, আমাদের স্বামী বিবেকানন্দ, আমাদের রাজা রামমোহন রায়, আমাদের ঈশ্বরচন্দ্র বিদ্যাসাগরের এই জন্মভূমির মানুষ আমরা কখনোই ধর্মের নামে নিজেদের বিভাজন করব না। আমরা এক হয়ে সমস্ত পুজোকে উৎসব মনে করে আমরা পালন করি। থ্যাংক ইউ, থ্যাংক ইউ ভেরি মাচ। তো আপ দেখ রে থে আমার সাথ দ্য লোকাল জার্নালিস্ট পর এক্সক্লুসিভ হুসেন শাহ তরুণ মোমিনপুর তরুণ সংঘা ক্লব সে আপকো লাইভ দিখা রই থি দ্য লোকাল জার্নালিস্ট কি কিস তরিকে সে ইহাঁ পর তমাম মজাহেব কে লোক একসাথ মিলকর 48 সাল সে একই তরহ সে জো হে পূজা কো একসাথ মিলজুল কর মানাতে হ্যায়। আগে ভি দেশ আর দুনিয়া কি আর তরহ তরহ কি খবরে আপকো দিখায়েগি দ্য লোকাল জার্নালিস্ট। আপ দেখতে রে আর বনে রে আমার সাথ। মে মোহাম্মদ ইকবাল হবিব কলকাতা সে বহুত বহুত শুক্রিয়া, ধন্যবাদ।